स्कूल में सो रही शिक्षिका का फोटो लेना एक शिक्षक को बड़ा भारी पड़ गया। फोटो लेने के बाद नींद से जब शिक्षिका जागी तब उसने पहले तो शिक्षक को खूब गाली सुनाया, फिर अपने परिजनों को बुलाकर उस शिक्षक की बेरहमी से पिटाई करवा दी। पिटाई के बाद शिक्षक मोहम्मद रईस आलम को गंभीर चोट लगी है और अब वो अस्पताल में भर्ती है। दरअसल ये मामला छातापुर प्रखंड के मध्य विद्यालय झकारगढ़ का है। पीड़ित शिक्षक मोहम्मद रईस आलम, जो उसी स्कूल के संचालक प्रभारी भी हैं, उन्होंने बताया कि करीब 12 बजे उन्हें सूचना मिली कि वर्ग कक्ष में एक शिक्षिका जिसका नाम साजिदा खातून है वो सोई हुई है, जिस पर वो वर्ग कक्ष की ओर उसे देखने पहुंचे। जब वो वहां पहुंचे तब उन्होंने साजिदा खातून को सोया पाया। उन्होंने आवाज लगाया लेकिन साजिदा खातून नींद से नहीं जागी, जिसके बाद उन्होंने उसका फोटो ले लिया। तब जाकर साजिदा खातून की नींद खुली, जिसके बाद वो शिक्षक पर गरमा गई और उनके साथ बदतमीजी करने लगी। उसने बहुत गाली गलौज भी किया। बात बिगड़ती चली गई। क्या कुछ कहना है मोहम्मद रईस आलम का, आप पहले वो सुनिए। विद्यालय में कुछ मतभेद हुआ था। वही मतभेद को जो है बीआरसी छातापुर आ रहे थे अवगत कराने के लिए, मैडम को लिखित आवेदन देने के लिए। इसी क्रम में जो शिक्षिका से जो है मतभेद हुआ था, वही अपने परिजन को बुलाकर रास्ता में जो हमसे एकाएक गाड़ी के आगे घेर के मारपीट करके मोबाइल और मेरा गाड़ी का चाबी छीन के भाग गए। एक का नाम है हफाज मंसूरी, पिता वकील मंसूरी, ग्राम झखाड़गढ़, वार्ड नंबर 4, प्रखंड छातापुर, जिला सुपौल। एक का नाम है मोहम्मद रुस्तम, पिता शाह आलम, घर इंदरपुर, वार्ड नंबर न मालूम। शिक्षिका का भाई है ये। अभी आप कहाँ हैं? अभी हम ट्रीटमेंट करवाए सरकारी हॉस्पिटल में, उसके बाद जो है थाना में आवेदन दे रहे हैं, एफआईआर करवा रहे हैं। जो मेरे साथ मारपीट किया उन पर एफआईआर करवा रहे हैं, लिखित आवेदन दिया जा रहा है। क्या कुछ स्कूल में भी मामला पेश आया है? मालूम हुआ कि शिक्षिका के द्वारा आपके साथ दुर्व्यवहार किया गया है। मैं संचालन प्रभारी मध्य विद्यालय झखाड़गढ़ मकतब, मेरा नाम मोहम्मद रईस आलम। मैं ससमय से विद्यालय पहुंचा। विद्यालय पहुंचने के बाद सभी वर्ग शिक्षक अपने अपने वर्ग में गए। लगभग 11:50 या 55 में मेरे वित्तीय प्रभारी प्राथमिक विद्यालय सिद्दीकी चौक रामपुर का जनार्दन राम, उनके द्वारा मेरे विद्यालय 11:50 या 55 में आए। उनके द्वारा विद्यालय विजिट के मूड में वो आए। आने के बाद वो सभी क्लासरूम जाके देखने के बाद मेरे पास ऑफिस में आया। उन्हीं के द्वारा ये कहा गया कि आपके विद्यालय में एक वर्ग शिक्षिका है जो वर्ग 4 का है, वो सोई हुई है। तो उनके बात पर मुझे विश्वास नहीं हुआ। मैं ऑफिस से फ़ौरन उठ के गया क्लासरूम, चौथा रूम, तो सही में वो सोई हुई थी। उनको आवाज़ दिया गया, पहले आवाज़ दिए, अनसुनी। तो सुना आपने मोहम्मद रईस आलम ने क्या कुछ बताया। मामला इतना बिगड़ गया कि शोर शराबा सुन बड़ी संख्या में ग्रामीण भी स्कूल के पास पहुंच गए। घटना को लेकर शिक्षक रईस आलम ने इसकी सूचना उच्च अधिकारी को दिया और इसके लिखित सूचना देने के लिए वो खुद प्रखंड शिक्षा कार्यालय जाने के लिए निकला। उनके इस आरोप पर गरमाई शिक्षिका ने अपने परिजनों को बुला लिया और प्रखंड शिक्षा कार्यालय जा रहे शिक्षक को रास्ते में रोककर उसे बेरहमी से पिटवा दिया, जिससे शिक्षक मोहम्मद रईस आलम गंभीर रूप से घायल हो गए। इस बात की प्राथमिक उपचार छातापुर पीएचसी में किया गया है, जिसके बाद पीड़ित शिक्षक छातापुर थाना पहुंच मामले की लिखित शिकायत दर्ज करा रहे हैं। घटना के बाद स्कूल में माहौल गर्म है। इस बाबत आरोपित शिक्षिका कुछ भी बोलने से फिलहाल परहेज कर रही है। वहां पढ़ने आए छात्र भी इस मामले को लेकर सहमे हुए हैं। क्या कुछ कहना है वहां मौजूद छात्रों का, आप वो सुनिए। कौन घुसाया हमें क्लास में? मैडम कौन क्लास में है? 7 में। तो 4 क्लास में क्या कर रहे हो? वो घुसाया खेल का। कौन घुसाया? मैडम जी। मैडम जी यस सर। क्या बोली है मैडम? बोला कौन जी गोर लग के कहते हैं जाइए 4 क्लास में नहीं करना। क्या ये कुछ सो रही थी मैडम? क्या नाम है? मैडम सो रही थी। यस। के लिए सुपौल से पीयूष राज की रिपोर्ट।